दोस्तों हमने सन को देखा तो कई बार है, लेकिन उसकी आवाज़ बहुत कम लोगों ने सुनी है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सन की आवाज़ सुनाने जा रहे हैं। इस आवाज़ को नासा ने 2018 में रिकॉर्ड किया था और बताया जाता है इसमें से ओम शब्द का उच्चारण होता है। वैसे मैंने वीडियो को देखा तो मुझे भी लगा हाँ ओम का साउंड आ रहा था। आप वैसे कमेंट करके बताइए आपको साउंड आया या नहीं आया।